اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. امید ہے سب خیریت سے ہوں گے. آج انشاءاللہ سب جل ہم بات کریں گے سیکنڈ والیم بنارسی لون کی. اس سے پہلے یہ عرض کرتا چلوں، میں بھی یہ ویڈیو آج لگے، آج جیسا کہ جمعرات ہے، کل جمعۃ المبارک ہو گیا، کل لگے گی یا آج اپلوڈ ہو جائے گی. آپ لوگوں سے التجا ہے جمعۃ المبارک اور جمعرات کی رات کو خصوصاً بالخصوص آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کیا کریں. دیکھیں، یہ ایک ایسی عبادت ہے جو قبول ہونی ہی ہونی ہے. بالفرض میں آپ کے سامنے سبحان اللہ پڑھ رہا ہوں، پتہ نہیں یہ قبول ہونا یا نہیں، کیونکہ میرے دل میں ریا کاری بھی آ سکتی ہے، کوئی بھی ایشو ہو سکتا ہے، لیکن درود پاک کا تو بتایا گیا کہ یہ تو قبول ہونا ہی ہونا ہے. تو باقی بھی جو بھی دوست احباب ہیں سوشل میڈیا پر آتے ہیں، ان سے بھی التجا ہے درود و سلام کا لازمی ورد کیا کریں اور کوشش کریں. ہم سب نیت کرتے ہیں کہ یار ہم نے جو بھی اپنی ویڈیو لانچ کرنی ہے، کسی نے بھی، دیکھیں یہ ایک ایسا عمل ہے جس کی برکت ہی برکت ہے، تو یہ نیت کر لیں. بالفرض میں اپنی ایگزامپل دیتا ہوں، جس دن شروع دن سے شروع کیا تھا اور آج تک الحمدللہ رب العالمین، اگر ٹوٹل ویورز دیکھیں تو ملین سے تو زیادہ ہی ہیں. اب ویورز کی تو علیحدہ بات ہے، لیکن اتنے لوگوں نے سنا تو ہو گیا درود شریف، ان کو بھی ثواب ملا ہے اور مجھے بھی ملا ہے، اور یہ ریکارڈ ہے. ریکارڈ سے مراد یہ ہے جب بھی کسی نے بھی دیکھنا ہے وہ ہے ہی ہے. بروز قیامت کا الحمدللہ ہم سب کو یقین ہے کہ آنی ہی آنی ہے، میں بھی اسی وجہ سے ہی بخشش ہو جائے اور انشاءاللہ عز و جل ہوگی بھی، کہ ہم دنیا میں بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان و شوکت بیان کرتے تھے، ان کا بھی ذکر کرتے تھے. آپ لوگوں سے بھی التجا ہے کہ ضرور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں درود و سلام پیش کیا کریں. آج انشاءاللہ عز و جل جو یہ بنارسی لون ہوگی، ڈیسائیڈ یہی کیا گیا تھا کہ اس کو کچھ دنوں بعد لانچ کریں گے، لیکن ڈیمانڈ کافی زیادہ تھی جس وجہ سے یہی ڈیسائیڈ کیا کہ ابھی کر دیں. دوسری عرض یہ ہے کہ یہ والی تھی پہلے والی، اور یہ والی ہے اب جو لانچ کریں گے. پہلی ویڈیو بھی آپ نے دیکھی ہی تھی، اس کی نسبت اس پر کام زیادہ ہے، وہ آپ کے سامنے بھی ہوگا، آپ کو اندازہ ہو جائے گا. سمائل اس وجہ سے آئی ہے کہ کچھ دوست یہ کہتے ہیں کہ آپ ہر ویڈیو میں کہتے ہیں پہلے سے زیادہ اچھا ہے، تو یہ ضروری نہیں ہوتا پہلے سے زیادہ اچھا ہو، لیکن جو ریئلٹی ہے وہ بتانی چاہیے. ورک بھی بہت ہی زیادہ ہوا ہے، جو یہ بنارسی ورک ہے، گولڈن ورک ہے، پہلے والے والیوم سے زیادہ ہے، وہ ویڈیو میں بھی آپ کو نظر آ جائے گا، اور اس کی میجرمنٹ بھی زیادہ ہے، ویٹ وائز بھی یہ زیادہ ہے. اب یہ جو میرے ہاتھ والی سائڈ پہ ہے یہ سلیوز آ جائیں گے، ان کی میجرمنٹ بھی زیادہ ہے، لیکن بارڈر تو یہی آئے گا سلیوز پر، آپ ادھر سے کہیں سے بھی اس کو کاٹ سکتے ہیں. درمیان میں اب یہ آ گئی ہے جس کی فرنٹ سائڈ، اس میں کیا ہوا ہے، فرنٹ سائڈ پہ یہ ہے کہ آپ بالفرض کسی نے زیادہ لینتھی بنوانا ہے، تقریباً اس کی جو فرنٹ آ جائے گی نا 52 سے 54 انچ پر آئے گی. میں اپنے ساتھ بھی لگا رہا ہوں تو یہ زمین کے ساتھ ٹچ ہو رہی ہے، لیکن اس کے اوپر گلا نہیں بنا ہوا، اور اس کا اوپر سے یہاں تک کا فاصلہ تقریباً 10 انچ کا ہے. آپ نے یہاں سے بھی کرنا ہے تو یہاں سے بھی بنا سکتے ہیں، مطلب یہ ایشو ختم ہو گیا اس میں. کیونکہ کچھ ہمیں یہ بھی اعتراض آیا تھا کہ بھائی ہماری ہائٹ اتنی زیادہ نہیں ہے، تو وہ لیڈیز کیا کریں، اوپر سے گلا ہے وہ کاٹ دیں گے، وہ ڈیزائن خراب ہو جائے گا. اس میں آپ جہاں تک مرضی بھی لے جائیں گے تو وہ ایزیلی سوٹ بن جائے گا. کام آپ کے سامنے ہے، بہت زیادہ کام ہے اس کے اوپر، اور یہ اس کی جی بیک سائڈ آ جائے گی. میرے ہاتھ والی سائڈ پہ دامن آئے گا، اوپر والی سائڈ یہ آئے گی. یہ تقریباً ٹوٹل آپ دیکھیں گے سارے کا سارا ہی فینسی میں ہے، بروشے کا بہت زیادہ کام ہے. ویٹ وائز ابھی اس کا ویٹ کیا ہے، اور اس کا بھی اسی لیے اس کو ادھر رکھا تھا، پرانے والیوم کے یہ سوٹ تھے، ویٹ کر لیں، اس کا بھی ویٹ کیا ہے، وہ والے سوٹ کا ویٹ تھا ود آؤٹ انلے کارڈ اور پیکنگ کے 650 گرام، 650 گرام اس کا ویٹ تھا. اس کا جو ویٹ کیا ہے یہ بن رہا ہے 850 گرام، 200 گرام کا فرق ہے ایک سوٹ کے ویٹ میں.
अगर हम इसको जस्ट वेट के हिसाब से इसकी प्राइस कंसीडर करेंगे ना, ये जिसका दुपट्टा आ जाएगा, दुपट्टा भी आपके सामने है, ऑलमोस्ट फुली जेकार्ड का काम हुआ हुआ है। अगर आप इसको करीब से भी देखेंगे तो ये फुली जेकार्ड का काम है, बेहतरीन क्वालिटी है। इंशाल्लाह कोशिश होगी इसी वीडियो में ना एक क्लिप लगा देंगे, जब ये फैक्ट्री में फोल्डिंग हो रहा था, ये कलर देख के ही मुझे याद आया क्योंकि उस टाइम यही कलर फोल्ड हो रहा था। ट्रोजर जो होगा 2.5 मीटर ही होगा। अब ये वाला ट्रोजर का फैब्रिक और ये वाला ट्रोजर का फैब्रिक सेम है, लेकिन इसकी फिनिश इस हिसाब से लगवाई गई है काफी सॉफ्ट है। इसकी जो फिनिश है ये कुछ जरा हार्ड है, दोनों ही 80-80, 52-52 के, इवन के इस टाइम फैसलाबाद की बात, उनका मेन ब्रांड्स भी बहुत कम है जो 80-80, 52-52 यूज कर रहे हैं। 90-70 तक 80% मस्ट, इससे ऊपर हो गया एहतियातन 80% बोलेंगे। जो भी लोग बनवा रहे हैं अपनी डिजिटल प्रिंटिंग में या रोटरी बूजर में, तो वो 90-70 के साथ भी 80-80, 52-52 का ट्राउजर नहीं लगा रहे। वजह क्या है कि एक्सपेंसिव काफी हो जाता है। 68-68, 44-52 होता है एक, उसका ट्राउजर लग रहा है, इस तरह क्वालिटी आ जाएगी। हमने ये अल्हम्दुलिल्लाह दोनों ये जो मैंने दिखाए हैं ये वाले दोनों फैब्रिक के साथ जो हमने बाय किया था 80-80, 52-52 ही बाय किया था, फिर भी हम एहतियातन ऑलमोस्ट 80-80, 52-52 बोलेंगे। ये ट्रोजर की बात कर रहा हूँ। सेकंड कलर ब्लैक आ जाएगा, बेहतरीन क्वालिटी है, फैब्रिक वाइज भी अल्हम्दुलिल्लाह बेहतरीन है, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। काम आपके सामने है, ऐसे ही लग रहा है जैसे ये पार्टी वेयर सूट ही है, और मेरे ख्याल से ये रूटीन वाइज तो नहीं यूज होंगे, किसी इवेंट पर ही यूज होंगे। ये इसकी बैक साइड आ जाएगी और साथ इसके स्लीव्स आ जाएंगे। गोल्डन भी काम अच्छा है, क्वालिटी भी बेहतरीन है। वेट के लिहाज से अगर कंसीडर किया जाए इस वाले सूट के वेट के और उस वाले सूट के, वो मैंने बताया इन डिजाइनिंग का 200 ग्राम वेट ज्यादा है। पहले वाले वॉल्यूम का जैसा कि आपको मालूम है 2200 रेट लॉन्च किया था, 650 ग्राम था। अगर इसका 850 ग्राम वेट है, इसकी कैलकुलेशन वेट के लिहाज से अगर करेंगे तो ये तकरीबन 2875 रुपए में सूट बनेगा। अगर हम वो पहले वाले सूट के लिहाज से इसको कंसीडर कर लें, वेट को अगर डिवाइड करेंगे, लेकिन इतनी प्राइस नहीं होगी। ये जो इसकी शाल आ जाएगी, शाल भी आपके सामने है, पहले वाली शाल से ज़रा ज़्यादा ही होगी और फुली एम्ब्रॉयडर्ड है मेरे ख्याल से, तो आगे वल्ला आलम ये सारा पार्टी वेयर्स या इवेंट पर ही पहनने वाले सूट हैं। ट्रोज़र ये आ जाएगा, जेट ब्लैक ही ट्रोज़र है, और फैक्ट्री की बात कर रहा था, अल्हम्दुलिल्लाह इसकी सारी प्रोसेसिंग मर्दाना फैब्रिक जहाँ तैयार होता है, ग्लैंड्स वैरायटी जहाँ तैयार होती है, और फैसलाबाद में भी अल्लाह ताला कमी बेशी माफ फरमाए, लेकिन एक्सपीरियंस बेस पे बताएंगे, मेरे ख्याल से टॉप 5 में तो वो मस्ट है। एक हम एस्टिमेटेड जब आपस में बात करते हैं तो वो फैसलाबाद में वो वाला अदारा नंबर 2 या नंबर 3 पर आता है तैयारी में, और एक्सपेंसिव भी है, तो हमने उधर से ही ये माल तैयार करवाया था कि किसी भी किस्म की क्वालिटी में आपको कंप्लेन ना आए। तो जहाँ तक मुझे भी याद है, वीडियो भी उसके साथ लगा देंगे, आप भी नोट कीजिएगा इस बात को। जस्ट और जस्ट ये वाली हमारी क्वालिटी थी लेडीज की जो वहां पर तैयार हो रही थी, बाकी जितनी भी आप उसकी 15-20 सेकंड की तो मस्ट वीडियो होगी, हमें भी ज्यादा हो, वो सारी की सारी ही आपको मेंस वेयर ही नजर आएंगे वहां पे। आपको भी इस लिस्ट का पता होगा कि जो मेंस वेयर की वैरायटी तैयार होती है डाइंग वगैरह, वो एक्सपेंसिव होती है, तो उसी अदारे से हमने वहाँ से ही करवाई थी कि ये क्वालिटी हमारी एक्सपेंसिव है, हम डाइंग में कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। इवन के इसी को ही अगर हम रूटीन वाइज डाइंग वगैरह करवा लेते तो पैसे काफ़ी बच जाते हैं। लेकिन मशवरा है, पहले भी मैंने अर्ज की थी, जो भी दोस्त ये बनवाए उनसे भी इल्तजा है कि डाइंग के मामले में कंप्रोमाइज ना कीजिएगा, काफ़ी एक्सपेंसिव वैरायटी है। हम बिल फर्ज 50 रुपये या 100 रुपया बचा लेंगे डाइंग का, तो इतना महंगा माल है ख़राब ना हो, इसलिए 50-100 की बात नहीं है, ना ही आप बचलाइएगा। मैं ये प्रोसेसिंग वालों से अर्ज करा रहा हूँ, तैयारी अच्छी से अच्छी करवाएं। ये इसकी शाल आ जाएगी, प्राइस में इसकी अर्ज करता चलूँ, एक सूट की प्राइस रखी है 2500। मैं फिर अर्ज करता चलूँ, एक सूट की जो प्राइस रखी है वो 2500 रखी गई है,
अगर आप कंपेयर वेट को या काम को करेंगे तो जो 2200 रुपए वाला था वो इससे महंगा सेल हुआ है। अगर आप ये सोच लेंगे कि ये 2500 रुपए में है वो 2200 रुपए में है तो फिर वो कैसे एक्सपेंसिव है? एक्सपेंसिव तो ये है, मैं क्वालिटी की बात कर रहा हूँ। अगर क्वालिटी और प्राइस को कंपेयर करें तो ये वाला 2875 रुपए में ऑलमोस्ट बनेगा, लेकिन ये जो प्राइस रखी गई है 2500 होगी एक सूट की, वॉल्यूम सिर्फ 6 कलर का होगा, डिजाइन सबके सेम है, कलर वाइज डिफरेंट होते हैं, कलर भी इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे, टोटल यूनिक कलर होंगे। डार्क कलर इसलिए ज्यादा करवाए गए थे कि ये गोल्डन का काम है वो सारा बाहर आ जाएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगा। एक वॉल्यूम बन जाएगा 15000 रुपए में जिसमें 6 सूट होंगे, 300 ऑलमोस्ट कुरियर चार्जेस आ जाएंगे। इस तरह एक वॉल्यूम की प्राइस बन जाएगी 15300। मैं फिर अर्ज करता चलूं, इस वाले वॉल्यूम की जो प्राइस बनेगी 15300 बनेगी, 2500 रुपए का एक सूट होगा, जिस तरह हमारी पैकिंग आती है एलए कार्ड के साथ होगा, पैकिंग वगैरह सब कुछ उसी तरह ही आएगा। और एक अर्ज ये भी करता चलूं, ये वाला कलर और जो पहले दिखा था दोनों में डिफरेंट है, ये रॉयल ब्लू शेड आ जाएगी और वो वाला जिंक शेड में आ जाएगा, जिस तरह डार्क जिंक होता है, ये जिसकी शर्ट आ जाएगी। अगर फुल शर्ट दिखाएंगे तो आपके सामने है मेजरमेंट कहाँ से शुरू हो रहा है और कहाँ पर खत्म हो रहा है, मेजरमेंट बहुत ज्यादा है, आप इजीली जितना भी लेंथ ही बनवाना चाहें वो इजीली बन जाएगा। एक अर्ज ये भी करता चलो, मैं भी अब इसके बाद हमारा बनारसी में वॉल्यूम कुछ लेट आए, क्योंकि ये काफी लेट बनता है, फौरन नहीं बन जाता। अभी जो कोरे वाले जो रॉ फैब्रिक बनाते हैं उनसे जो एग्रीमेंट हुआ है, जो हमने अपना माल आगे बनवा रहे हैं, मार्च में हमें रॉ फैब्रिक मिलना है, उसके बाद डाइंग होनी है, उसके बाद पैकिंग वगैरह, तकरीबन मैं भी ईद से पहले पहले एक वॉल्यूम और लॉन्च हो। जो सूरत हाल नजर आ रही है वो यही है कि बाजार से लेंगे तो ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाएगा, और क्वालिटी पे कंप्रोमाइज हम नहीं करते, बाजार की क्वालिटी का इतना आइडिया नहीं होता। ये जिसका रेड कलर आ जाएगा बहुत ही ज्यादा खूबसूरत लग रहा है, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएगा। वजह यही है इसकी खूबसूरती की भी, कलर इतने खूबसूरत क्यों नजर आ रहे हैं, मैंने पहले अर्ज की है, फैसलाबाद में टॉप 5 के अंदर अंदर वो फैक्ट्री है जो जेंट्स में मेंस वेयर में तैयारी करती है, तो हमने ये लेडीज वेयर वहां से डाइन करवाए हैं। एक्सपेंसिव तो होते हैं लेकिन क्वालिटी बहुत अच्छी बन गई है। ये जिसकी शाल आ जाएगी खूबसूरत डिजाइनिंग है, फुली ही ब्रोशा जैकार्ड है, बनारसी भी बोलते हैं ब्रोशा भी बोलते हैं। एक सूट का जो वेट है विदाउट एनले कार्ड और पैकिंग के 850 ग्राम है, जो पहले वाला वॉल्यूम था उसका जब वेट किया वो 650 ग्राम था। प्राइस इंतहाई मुनासिब तरीन है, 2500 होगी, क्वालिटी वाइज मैं अर्ज कर रहा हूँ प्राइस बहुत मुनासिब है। एक अर्ज ये भी करूँगा, ज़्यादा वॉल्यूम ना मंगवाएं, जैसा कि पहले लोगों ने ज़्यादा ज़्यादा वॉल्यूम भी मंगवाए थे, और कोशिश करें इस दफ़ा मौका दें जो पर्सनल यूज़ के लिए लेते हैं, क्योंकि वो 10 का वॉल्यूम था, दुकानदार हजरात ने बाय किए हैं ज़्यादातर। ये वाला वॉल्यूम पहले मौका दें जो पर्सनल यूज़ के लिए लेते हैं। 6 का वॉल्यूम होगा, मुनासिब वॉल्यूम की क्वांटिटी है, प्राइस में अर्ज करता चलूँ 2200 रुपये वाले माल की नस्बत इसकी प्राइस मुनासिब तरीन है, तकरीबन 300 रुपये का तो मस्ट फ़र्क है। लास्ट पर अर्ज करता चलूँ, लाहौर वाली शॉप या फैसलाबाद वाली शॉप से अगर आप बाय करेंगे तो कुरियर चार्जेस बियर नहीं करने पड़ेंगे। इसके अलावा अगर आप अपने घर पे या शॉप पे मंगवाएंगे तो तकरीबन 300 कुरियर चार्जेस आएंगे, वो आपको बियर करने पड़ेंगे। एक वॉल्यूम की प्राइस इंक्लूडिंग कुरियर चार्जेस के 15300 बनेगी। एक अर्ज ये भी करता चलो, इस वाले वॉल्यूम की काफी डिमांड थी, अभी ये तैयार हो रहा है, ये उन लोगों की जो यहाँ पर तशरीफ लाए थे, इंशाल्लाह उम्मीद है हफ्ते वाले दिन या इतवार वाले दिन इस वॉल्यूम की, उसमें जैसा कि एक डिजाइन ये भी है, ये अल्हम्दुलिल्लाह सारा क्वांटिटी में ही होता है, क्योंकि ये वाला रॉ फैब्रिक भी खुद लिया था, प्रिंटिंग भी, तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह कुछ दिनों में ये लॉन्च कर देंगे, प्राइस भी मुनासिब होगी। दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज।